तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर, कीबोर्ड का साउंड चालू कैसे करें। आप मोबाइल में टाइपिंग करते हैं तो आवाज नहीं आती है। आप चाहते हैं टाइपिंग करते समय टाइपिंग की आवाज आना चाहिए, टाइपिंग साउंड आपको ऑन करना है, तो आप ये वीडियो एंड तक देखना। कीबोर्ड के ऊपर में आपको ये वाला सेटिंग का आइकॉन दिखाई देगा। अगर आपको यहाँ पर सेटिंग का आइकॉन नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पर 4 बॉक्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे में आपको ये वाला सेटिंग का आइकॉन दिखाई देगा। आपको सेटिंग के आइकॉन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, प्रेफरेंसेस, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ आपको एक सेटिंग मिलेगी, साउंड ऑन की प्रेस। ये सेटिंग को आपको यहाँ से चालू कर लेना है। ये सेटिंग चालू करने के बाद नीचे आपको एक सेटिंग मिलेगी, वॉल्यूम ऑन की प्रेस। आपको इस पर क्लिक करना है। ये कम होगा तो आपको इसे पूरा 100% पर सेट करना है। ओके पर क्लिक कर देना है। इतना काम आपको करना है। इसके बाद आपके मोबाइल में टाइपिंग साउंड चालू हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं।